Good morning, students. Today we are going to start this new book. Name of this book is Phono Friend. You must be having this book. If you don't have, don't worry. We'll do reading from this book through online videos. Okay? You will learn it. But don't forget to watch these videos again and again. Then only you will be able to pronunciate the words which are given in this book. Got it? Okay. So now what we have to do, we have to open this book. Name of this book is Phono Friend, and you have to open this book. When you'll turn pages, then you'll find in page number 3, oops, in page number 3 you'll find this images. Okay, so what topic is given here? Consonants, breathe, sounds. Got it? Consonants, breathe, साउंड्स. इसका मतलब होता है स्टूडेंट्स, जो इंग्लिश अल्फ़ाबेट्स में जो कॉन्सोनेंट्स होते हैं उनको हम किस तरीके से ब्रीथ साउंड यानी जो हम प्रोनंशिएट करते हैं, किस तरीके से उनकी आवाज़ निकलती है जब हम उनको बोलते हैं अपने मुंह से. गॉट इट? इसमें देखिए स्टूडेंट्स, यहाँ बात हो रही है कॉन्सोनेंट्स की. इंग्लिश अल्फ़ाबेट्स में एज़ यू ऑल नो, मैंने आपको प्रीवियस वीडियोस में ही बताया था, प्रीवियस क्लास में भी बताया था कि 26 अल्फ़ाबेट्स होते हैं, ए से लेकर जेड तक. ABCD होती है ना ये, तो पूरी A to Z आप काउंट करेंगे तो होते हैं 26 अल्फ़ाबेट्स, जिसमें से जो 5 अल्फ़ाबेट्स होते हैं हमारे, वो होते हैं हमारे वॉवल्स. क्या होते हैं स्टूडेंट्स? वॉवल्स. अब वॉवल्स कौन कौन से होते हैं ये भी हमने प्रीवियस वीडियो में डिस्कस कर लिया था. प्रीवियस क्लास में मैंने आप सभी को सिखाया था. रिमाइंड कीजिए, क्या थे वॉवल्स? A, E, I, O, U. ये थे हमारे वॉवल्स जो हमने लास्ट वीडियो में हमने सीखा था, या प्रीवियस क्लास में हमने जो ये सब चीज़ें सीखी थी. देखिए मैं आपको दोबारा दिखा देता हूँ. इसमें ये हैं वो वॉवल्स: A, E, I, O, U. ये जो हमारे 5 वॉवल्स होते हैं, ये हमारे जो इंग्लिश के 26 अल्फ़ाबेट्स होते हैं, उसमें से ये हमने 5 जो ये लेटर्स हैं, अल्फ़ाबेट्स आपको दिख रहे हैं, इनको हम बोलते हैं वॉवल्स. क्या बोलते हैं? वॉवल्स. वॉवल्स, देखिए लिखा है ना वॉवल, तो इनको हम बोलते हैं वॉवल. AEIOU. गॉट इट? इन 5 लेटर्स के अलावा जितने भी हमारे अल्फ़ाबेट्स बचते हैं उनको हम क्या बोलते हैं? उनको हम बोलते हैं कॉन्सोनेंट्स. ओके, अब हम स्टार्ट करते हैं इस बुक की रीडिंग. ध्यान से देखिएगा वीडियो स्टूडेंट्स, और आप इसको बार बार प्ले करके आप अगेन एंड अगेन आप इसको वीडियो को देखिएगा. गॉट इट?